ये हमने जो है वो कोरोना वायरस के मरीज़ों के लिए जो है वो एक देसी जो है वो स्टीम समझ लें कि सिस्टम बनाया है। ये देखें आप, प्रेशर कुकर के साथ जो है हमने ये पाइप अटैच की है। ये आप देख सकते हैं, ये तकरीबन 10 फुट का पाइप है। ये आपकी मर्ज़ी है, जितना मर्ज़ी आप ले लें। ये तो एक तो सेफ़ चीज़ है। इसके आगे हमने जो है वो एक लोहे का जो है वो डब्बा लगाया, उसमें सुराख किया है। ठीक है, तो उसमें जो है वो इस पाइप को लेके आए। तो ये जो है वो आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे ये कितनी ज़बरदस्त टीम, ये बच्चों के लिए भी है और ये जो ख़ास तौर पर कोरोना के पेशेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आप जो है वो ये ज़्यादा से ज़्यादा देर तक जो है वो ये चीज़ आप कर सकते हैं। और ये कितनी सेफ़ हो है, इसमें जो है वो ख़र्चा भी कोई नहीं है, हर घर की में मौजूद है। ये प्रेशर कुकर का जो है साइज़ है, उसमें चौथा हिस्सा जो है वो पानी इसमें शामिल करना है। तो आप जो है ये कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं उनको जो है वो आप स्टीम दे सकते हैं। ऐसे एक रूम से दूसरे रूम में भी इस पाइप को ले के जा सकते हैं। तो ऐसी अच्छी वीडियो के लिए मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें और साथ बेल वाले बटन को भी दबाएं। शुक्रिया।